नमस्कार दोस्तों। तो आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल शीतल कुमार न्यू लर्निंग अपडेट। तो दोस्तों फिर हम यह वीडियो लाए हैं जीके से संबंधित है। आरआरबी एनटीपीसी में जो कि टॉप क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और यह क्वेश्चन बहुत सालों से रिपीट भी हो रहा है। तो दोस्तों आप लोग अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि जो भी वीडियो बनता रहे आप सर्वप्रथम पहले देख पाएंगे। और वीडियो देखने के बाद लाइक करेंगे और कमेंट में अपना राय भी देंगे। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं क्वेश्चन का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय में हाल ही में किसे बीसीसीआई का लोकपाल नियुक्त किया गया। तो दोस्तों 4 विकल्प है, एच.के. बंसल, रवि शास्त्री, अनुराग मिश्रा, डी.के. जैन। तो दोस्तों इसमें विकल्प नंबर जो है कि 4 हमारा सही है, डी.के. जैन। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 2। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है, करंट अफेयर्स लिया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने हाल ही में किस स्थान पर स्थित हिंदी प्रचार सभा में महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया। सूरत, लखनऊ, हैदराबाद, चेन्नई। तो 4 विकल्प दिए गए हैं जिसमें इसमें एक ही विकल्प सही है, वह विकल्प है हमारा 2 का डी, चौथा, यानी विकल्प नंबर डी जो है कि सही है। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 है, हिंदी के किस विख्यात आलोचक और साहित्यकार का 19 फरवरी 2019 को दिल्ली में निधन हो गया। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, करंट अफेयर से लिया गया है। तो दोस्तों हम देखते हैं तीसरा का बी जो है कि हमारा सही है, नामवर सिंह। अब क्वेश्चन नंबर आते हैं 4, पुलवामा हमले के बाद भारत के किस नगर के उद्यमियों ने पाकिस्तान से चमड़ा न खरीदने का फैसला लिया। तो 4 विकल्प है, गाजियाबाद, बरेली, आगरा, चित्रकूट। तो इसमें हमारा जो है कि चौथा का सी, विकल्प नंबर सी, आगरा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पर, गैर सरकारी संस्था सेव द चिल्ड्रेन द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार प्रत्येक वर्ष युद्ध के कारण विश्व भर में कितने बच्चे मारे जाते हैं। तो इसमें 4 विकल्प दिया गया है, 50,000, 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख। तो दोस्तों इसमें जो है कि 5वां का जो है विकल्प नंबर 2 सही है, बी, 1 लाख। अब हम चलते हैं अगला क्वेश्चन नंबर 6 पर। ये भी क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस स्थान पर राष्ट्रीय युद्ध स्मारक का उद्घाटन किया। बड़ोदरा, नई दिल्ली, मुंबई, पुडुचेरी। तो क्वेश्चन नंबर 6 का हमारा विकल्प नंबर जो है कि बी सही है, दूसरा, नई दिल्ली। अब आते हैं, यह खेल से है, आईसीसी ओडीआई रैंकिंग में कौन सी टीम प्रथम स्थान पर है। ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, भारत और दक्षिण अफ्रीका। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर जो है कि बी सही है, इंग्लैंड। इसमें इंटरनेशनल ओडीआई में यह प्रथम स्थान पर रैंकिंग में है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर जो है कि 8 पर, कादर खान का हाल ही में निधन हो गया, उनका जन्म किस शहर में हुआ था। नई दिल्ली, लाहौर, पेशावर, काबुल। तो हमारा विकल्प नंबर डी जो है काबुल सही है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 9, भारत की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या है। कृषि, सेवा क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, व्यापार क्षेत्र। तो इसमें हमारा विकल्प नंबर जो है कि क्वेश्चन नंबर 9 का बी सही है, सेवा क्षेत्र। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 10 है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। आयरलैंड, ग्रीनलैंड, फिनलैंड, आइसलैंड। तो इसमें देखते हैं दोस्तों कि हमारा विकल्प नंबर बी सही है, ग्रीनलैंड। अब आते हैं अगला क्वेश्चन, मनुष्यों ने
सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? कांसा, तांबा, लोहा, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसमें जो है कि हमारा तांबा। क्वेश्चन नंबर 11 का बी, विकल्प नंबर बी सही है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 12। आनंद भवन कहाँ स्थित है? इलाहाबाद, आगरा में, दिल्ली में, लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर 12 का हमारा जो है कि पहला विकल्प सही है, इलाहाबाद। अब आते हैं, ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? हरियाणा, पंजाब, असम, तमिलनाडु। तो दोस्तों इसका विकल्प नंबर डी हमारा जो है सही है, तमिलनाडु। दोस्तों आप लोग अगर इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो देखने पर वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करेंगे और कमेंट में अपनी राय देंगे और अपने दोस्तों को भी शेयर करेंगे। तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम अगला क्वेश्चन बताने चल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 है कि लेटेराइट मिट्टी कहाँ पाई जाती है? विकल्प नंबर 1 उच्च वर्षा राज्यों, रेगिस्तान में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, डी है शुष्क और आर्द्र उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में। तो हमारा जो है कि क्वेश्चन नंबर 14 का विकल्प नंबर डी सही है, यानी विकल्प नंबर डी सही है। ठीक है, अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। तो दोस्तों इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, जो भाई अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। क्वेश्चन नंबर 15 है, पेट्रोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? यानी पेट्रोल जो है उसमें किसका अध्ययन किया जाता है? यानी भूमि, खनिज, चट्टान, मिट्टी। यानी 4 विकल्प दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 15 का सी जो है कि सही है। सी क्या है? चट्टान। सी क्या है? चट्टान। यानी पेट्रोलॉजी में चट्टान का अध्ययन किया जाता है। अब आते हैं, विश्व हॉकी पुरुष हॉकी विश्व कप 2018 में कहाँ आयोजित किया गया था? जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, मिस्र, भारत। तो दोस्तों इस विकल्प का जो है कि चौथा सही है, भारत में। यह भारत में आयोजित किया गया था। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? यानी क्वेश्चन नंबर 17 है, यह भी क्वेश्चन बहुत तेज पूछा जाता है। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ था? तो दोस्तों यह क्वेश्चन नंबर हमारा जो है 17 का विकल्प बी सही है, 1853 में। भारतीय रेल का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? यह भी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एनटीपीसी में बहुत तेज पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का 4 विकल्प है, 1950, 1858, 98, 1955, 1960। जो कि 18 का क्वेश्चन नंबर हमारा ए सही है, 1950 में। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पर। भारत में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेल कौन सी है? राजधानी एक्सप्रेस, शताब्दी एक्सप्रेस, विवेक एक्सप्रेस, समझौता एक्सप्रेस। तो 19 का जो है कि सी सही है, विवेक एक्सप्रेस। यानी यह सबसे दूरी तय करने वाली ट्रेन है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 और लास्ट। भारत ने पाकिस्तान में 300 आतंकवादी किस लड़ाकू विमान से मारे गए, यानी मारे हैं? तो राफेल, तेजस, मिराज 2000, सुखोई। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आप लोगों को जवाब देना है, कमेंट में अपनी जवाब देंगे जो विकल्प सही होगा, और अपना राय भी देंगे कहीं पे अगर त्रुटि होगा। और दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और लाइक करेंगे और कमेंट में भी अपना राय देंगे। और सब्सक्राइब करने के बाद तुरंत आता है बेल यानी घंटी, तो इसको भी
प्रेस कर देंगे ताकि जो भी हम वीडियो बनाएंगे तो सर्वप्रथम आपके पास ही पहुंचेगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक। नमस्कार।